नमस्ते राजीव दीक्षित भैया जी। भैया जी, मुझे सर्दी जुकाम खांसी सांस बहुत दिनों से परेशान थी। 2 साल से अच्छे डॉक्टर को दिखाया, दवा ली, लेकिन कोई आराम नहीं मिला। भैया जी, मैंने एक दिन आपको कॉल किया और मैंने आपको अपनी समस्या बताई। भैया जी, आपने सौंठ काली मिर्च अजवाइन का भाप लेने के लिए और उस काढ़े को सुबह शाम 3 मंथ पीने के लिए बोला। आज मैं पूरी तरह ठीक हूँ। भैया जी, आपका लाखों लाख धन्यवाद। आप हमारी ज़िंदगी में एक साक्षात्कार ईश्वर की तरह ईश्वर हैं। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद भैया जी।